वेलकम टू मंजू किचन। आज मैं बना रही हूँ रबड़ी पराठा। तो इसके लिए मैंने पूरी की तरह आटा गूंदा है थोड़ा टाइट। तो पूरी की तरह ही हम लोई लेंगे। लोई को पहले अच्छी तरह से बेल लेंगे पूरी की तरह। फ्रेंड्स, इसको मैंने पूरा बेल लिया है। अब हम इधर रबड़ी रखेंगे। पूरी चम्मच भर के रबड़ी रखनी है। थोड़ा सा फैला देंगे इसको। और साथ ही मैं ड्राई फ्रूट्स भी रख रही हूँ, काजू, बादाम और किशमिश इसके ऊपर रख रही हूँ। और फ्रेंड्स, चारों तरफ थोड़ा थोड़ा पानी लगाएंगे और इसको हाफ फोल्ड कर देंगे और चिपका देंगे। ऐसे फॉक से चिपका देंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसको आराम से तेल में डालेंगे। फ्रेंड्स, हमको ये ऐसी तल लेनी है। देखिए, रेडी है हमारा रबड़ी पराठा। और ऊपर से और ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे तो ये और शाही पराठा बन जाएगा।